लोग बस सजी डालता है और कुछ भी नहीं। सजी यूट्यूब से कमा रहा है ना। यूट्यूब में तो चवड़े मार रहा है ना, कोई चाची की बात तो कर रहे हैं। ये ध्यान भाई फ्री के चने खाते हुए, ठीक है। उसके बाद वो एक हमारा चने का तरीके से क्या है ये अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। तो यार क्या मैं जा रहा हूँ आज अपने दोस्त के साथ कॉलेज, ठीक है। तो ना मेरे बड़ा भाई लेके गया, मैं उसको समझाया भी था मैंने कॉलेज जाना है, चुप करके ले गया। साले का खोपड़ी तोड़ छुट्टी उठा के ले गए मेरी, ठीक है। तो अब मैं दोस्त के साथ जा रहा हूँ कॉलेज, ठीक है। तो मैंने रेडी शेडी हो गया हूँ, ठीक है। मैंने कहा क्या दिखाना है, क्या रेडी होते हैं। मैंने खुद पहले रेडी हो गया हूँ, बहुत तेज हो रहा है, बहुत तेज, ठीक है। रेडी हो गया, अब निकलते हैं कॉलेज के लिए, ठीक है। फिर दोस्त से मिलवाता हूँ आपको, ठीक है। फिर निकलते हैं कॉलेज। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्त आ चुका है मेरा, इसके साथ हमने निकलना है कॉलेज के लिए। कौन से दोस्त ने जाना साथ? वो लड़का है उसमें जाना। चल मैं दोस्त के साथ आया था, अकेला छोड़ के चला गया मुझे। आ ही नहीं रहा वापस, कब से इंतजार कर रहा हूँ। ओके दोस्त लेने गया यार, वो गली मस्का कर रहा है दोस्त का, दूसरे दोस्त को लेने गया, वो आता फिर 3 minutes later। रख के लगाई 4-5। तुझे मैंने कहा 1 बजे तक आ जाऊंगा, 1:10 हो गया। अहमद अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है अहमद? अस्सलाम वालेकुम भाई, क्या हाल चाल? ये कपड़े पहन के नहीं आया? मैंने शिफ्ट चेंज करा ली, क्यों? मॉर्निंग करा ली। झूठ बोल रहा? झूठ थोड़ी बोल रहा हूँ मैं, झूठ मेरा बोल हो रहा। गया। सच बोल रहा है। क्यों? ये देखो चलान मॉर्निंग का मेरा, क्या? बेबी 14। क्यों कराया? अभी ब्लॉग चाहिए। क्यों, क्या हुआ? वैसे feel नहीं कर रहा। पागल दोस्त हैं तेरे पास हर शिफ्ट में? हाँ, ब्रेकफास्ट चेक के सारे दोस्त। अभी मुँह तो आ रहा है इसका, छोटा ही आ जाएगा। ये भी बात तो सही है। मॉर्निंग कराने लगे हैं। कौन? ये इसकी एप्लीकेशन लिखने लगा मैं पहले। मेरे भी लिखी यार एप्लीकेशन। चला कराने लगे हैं। पागल है, मैंने क्यों करानी है? मेरी सेकंड शिफ्ट ठीक है। हाँ तू पहन दे दे, और आपने चले जाना ना, जा रहे हो? पहन दे दे इसको। मैंने मेरा दोस्त आ चुका है, मेरा स्कूल का फ्रेंड है अब्दुलरहमान भाई है मेरे, ठीक है। तो इनसे आज हम मिल रहे हैं, ठीक है। तो मेरा दोस्त ना मुझे यहीं भी छोड़ के चला गया, उसने कहीं और काम जाना था, क्योंकि काम ही नहीं खत्म होते। तो अब्दुलरहमान भाई यार कुछ कहना चाहोगे? कहो यार, सब्सक्राइब कर दें यार। इसको सब्सक्राइब कर देना यार। क्या कुछ तरीका है भीख मांगने का? सब्सक्राइब सब्सक्राइब सब सब्सक्राइब ठीक है, सब्सक्राइब कर देना यार। खुदा भाई अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम अन्नू भाई, क्या हाल चाल है आपके? बहुत गर्मी है यार, बहुत ज़्यादा गर्मी है। अच्छा जन्नत है यार, पंजाब पुलिस की ये बात बहुत अच्छी है आहा, बहुत चंगा ना मैं। यार। मेरा दोस्त आया, वो कह रहा है मैं पहुंच गया हूँ, ठीक है। वो क्लास में आया आया। अस्सलाम वालेकुम। सज्जू क्या हाल चाल है? सट्टो नहीं। यार नए बच्चे आए हैं यार, नए बच्चों से मिलो यार। यार बीमार हो गया था यार, आपके साथ ही बलोचिस्तान से आ गया, ऐसे बीमार। कज़न फोन गिरा दिया। 5 दिन हो गए सोया नहीं। क्यों? हालांकि ये देख जूते भी दूसरे के पहन के आ रहा हूँ। ये बायो का लेक्चर। अच्छा हाँ, बायो का लेक्चर। अच्छा हमको सिखा रिया है। हैंड का मतलब यार तुम बोल तो बोल बोल। अस्सलाम वालेकुम। जी सर जी, ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे ही है। कोई भी नहीं, लोग बस सजी डालता है और कुछ भी नहीं। सर जी यूट्यूब से कमा रहा है ना।
YouTube में तो चले मार रहा है ना, कोई चाची की बात तो कर रहे हैं। कौन सा? डकी भाई यार 5 करोड़ की गाड़ी ली है डकी भाई ने। अच्छा मशहूर बहुत ज्यादा मशहूर है, लेकिन बातें क्या कर रहा होता है, घर में मैं उठ रहा हूँ 8 बजे उठ गया। सर जी फैन है ना। हाँ मैंने कपड़े पहने हैं, ये जो बात थी यार। सर जी उसके फैन है इस वजह से। फैन चालू है। हाँ जी। लेकिन काम क्या किया? सर पहले वो बहुत कमाल की वीडियोस बनाता था, अब उसकी बीवी ने उसे रोक दिया। सर जी रोस्टिंग करता था पहले पहले वो इतनी कमाल की रोस्टिंग, लेकिन फिर उसने चेंज कर लिया, ब्लॉग में आ गया, ब्लॉगिंग शुरू कर दिया। महीने का 10-20 लाख कमाता। किसने का? 45 लाख। इतना इतना ज़्यादा कमाता था। 45 से भी ज्यादा सर। बहुत मशहूर हुआ यार। बहुत सास जो है ना, एक बड़ा मैं देखा है जो किस दिन का सास मुझे पूछे मेरे जनाब से 5 करोड़ की दी इसी गाड़ी 5 करोड़ की गाड़ी ली है जैसे ये इंशाल्लाह हम भी ले लेंगे सर जी। ये ऐसे ये भी बहुत होना पड़ता है। किसी पर बात सुनो, एक बात याद रखिए, किसी भी काम के अंदर आप जितने इन्वॉल्व होंगे ना, आप उतने देख रहे हो। कहाँ से मैंने जाना, अगर आपने करना है तो पूरी इन्वॉल्व होगी, करो, फिर आप देखेंगे दुनिया आपकी तरफ आती है। यस सर। क्योंकि लेकिन इतनी ज्यादा ना इसमें करना कि आपका असल मजहब दूर हो जाए, दीन से दूर हो जाए, जी सर जी। या आप ये जो है, लेकिन आपने पैसे की खातिर नहीं कर दिया, पैसे खातिर नहीं करना, पैसे कौन है बच्चा है। ये इस क्लास का भाई टॉकर भी उसका भाई है, मॉर्निंग मेरे पास एड्रेस पढ़ता है। अच्छा अभी पढ़ा है वो ना, उसने तोते रखे हैं। अच्छा लव बर्ड्स। अच्छा उसका अच्छा बच्चा खासा बिजनेस स्टार्ट हो गया, उसका शौक था, वो डूब भी करता था काम, और फेसबुक पे देता है, ये यूट्यूब पे देता है, अच्छी खासी फैन फॉलोइंग है उसकी माशाल्लाह। और वो डूबा हुआ है, वो करते उसने हजारों लाखों रुपए कमाए। हम भी निकल जाएंगे सर जी। ऐसे तो नहीं होता है। यूट्यूब के पैसे बहुत ज्यादा है, वो करना वो तो यूट्यूब पे देखो, आपने बताओ भाई यहाँ पे आओ, ये काम करो, वो करवाओ, वो भी लोग होता है। ये घर बैठ के भी लोग क्या होता है। जी सर जी। कॉलेज में आके बना रहे होते हैं लोग। लोग शुरू कर लिया था जी भैया। चलो यार लोग शुरू करते हैं अभी आज सलाम के बाद निकलते हैं। चलो इथे लोरो जान की इजाजत नहीं ला स्पोर्ट भी चाहिए होती है। तो और एक आसान तरीका बताता हूँ आपको, इसे बात कर लो ना, जो खोला होगा चुप कर देना। ठीक है सर, ओके, अल्लाह हाफिज़ सर जी। बहुत मज़ा आया। क्या बात है सर, क्या बात है सर। बायो वाले सर डक्की पे क्या कह रहे थे यार, सारे इंप्रेस हो गए डक्की पे से। भाई नहीं, कौन से बायो वाले सर? तुमसे नहीं होते शादी। म्यूजिक ये ध्यान भाई फ्री के चने खाते हुए, ठीक है। उसके बाद वो एक हमारा चने का तरीके से क्या है, ये देख दोबारा ले गया ना दोनों। बहुत बहुत शुक्रिया मेरी जान आपका। ये जाती है, ये मुफ्तखोर आ जाता है। ये पहले भी लेके गया मुफ्तखोर। आहा बहुत चंगा ना मैं। एक नवाले में देखो क्या कितना ज्यादा लेके जाता है ये मुफ्तखोर। ओए जा, वो पतीला खाली हो गया, वो साफ कर। अरे जा, वो पतीला पकड़ ला, वो पतीला खाली हो गया। पतीला दे दो चाचा, पतीला दे दे। एक प्लेट ली थी और 2 नान लिए थे बस। कितने? ना भाई कोई यार नाम क्या है असि पहले क्या है यार, है तो कितने क्या है? क्या है? पैसे पढ़ाए नहीं, पैसे पढ़ाए नहीं, ये पैसे पढ़ाए 2000 years later. फुल चिट्टा लगा किया हुआ है, फुल चिट्टा। ओके ना, मैं पीछे आऊंगा, ठीक है? आ जाओ सेब, चल
अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है? One hour later. ठीक है सर। ये भाई अपने पास बैलेंस नहीं रखते ब्रो कल भाई का नंबर ना लीक कर देना। अल्लाह हाफिज़। तो यार मिलते हैं आपको नेक्स्ट व्लॉग में। व्लॉग पसंद आया होगा तो यार चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करना है, लाइक का बटन ठोकना है। मिलते हैं आपको नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।